Realme 14 Pro Plus की साउंड की इशू। आज ये सेटिंग आप फॉलो करने के बाद आपको साउंड का इशू कभी नहीं आने वाला है। देखिए यहाँ पे कई तरह की साउंड की क्वालिटी आप सुन सकती है, जैसे मूवीज़ है, स्मार्ट है, गेमिंग है, म्यूज़िक है। इसमें से आप किसी तरह अगर YouTube से देखोगी तो इस तरह आप सेटिंग कीजिए, आपका जो साउंड का इशू चला जाएगा। अगर म्यूज़िक से पहले तो मैंने दिखा दिया, म्यूज़िक से सेम ऑप्शन है। और ये जो फ़ोन है देखिए वर्ल्ड में नंबर 1 ट्रिपल फ्लैश कैमरा है। ये लेटेस्ट स्नैपड्रैगन है 7S 5 जनरेशन। और डिज़ाइनिंग बहुत ही ज़बरदस्त डिज़ाइनिंग है फ़ोन का। तो देखिए जो यूनिक पैरेलल डिज़ाइन है, मतलब बहुत ही अच्छा डिज़ाइन में फ़ोन आता है। जो फ़ोन मैं यूज़ कर रहा हूँ काफ़ी दिनों से। और इसका जो बैटरी है 6000 आपको बैटरी मिल जाता है और टाइटेनिक बैटरी है। मतलब मैं जितना सारा यूज़ किया, जितना दिन मैंने ये फ़ोन जो यूज़ किया, तो ये सारी जानकारियाँ इसमें आपको देंगे। जो पहले मैं बोला था जो साउंड का इशू, वो पहले ही मैं आपको ख़त्म कर दिया हूँ। अब दिखाने वाला है ये फ़ोन का परफॉर्मेंस क्या है, परफॉर्मेंस कैसे दे रहा है, अब ये आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए जो फ़ोन का स्नैपड्रैगन 7S 3rd जनरेशन, और जो कैमरा है सोनी का कैमरा है। और ये जो वीडियो आप देख लीजिए इसी फ़ोन का Realme 14 Pro Plus का ही ये वीडियो मैंने बनाया है। मतलब काफ़ी दिनों से ये फ़ोन में यूज़ कर रहा हूँ, तो इसलिए बनता है, कैमरा टेस्ट भी बनता है। तो आप जिस तरह ये कैमरा यूज़ करना चाहती है उसी तरह ये फ़ोन यूज़ कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। और गेमिंग वगैरह तो आप इजीली खेल सकती हैं, आपको कोई कहीं पे लैग देखने को नहीं मिलेगा। और थोड़ी सी हीटिंग की इशू है, गेम जब खेलोगी थोड़ी सी हीट होता है फ़ोन। और ये तो आसान बात है, हर एक फ़ोन हीटिंग होता है गेम में। तो ये फ़ोन भी उसी तरह हीटिंग होता है। मेरे ख्याल से ये कोई इशू नहीं है, आप ये फ़ोन ले सकती है। और ये जो फ़ोन की वेरिएंट आता है देखिए 8GB और साथ में 256GB हैंडसेट में आपको मिल जाता है 32,000 रुपीज़। और थोड़ी 1-2 हज़ार अप डाउन हो सकती है। और जो आप देख सकती है 8GB साथ में अगर 128 हैंडसेट लोगी तो आपको 30,000 से ये फ़ोन लॉन्च किया मैंने जब ये उस तरह था, 1-2 हज़ार अप डाउन हो सकता है। और जो 12GB और साथ में अगर 256GB हैंडसेट लोगी तो आपको 35,000 देखने को मिलेगा। तो इस प्राइस में इस फ़ोन में जो कैमरा है मेरे को बहुत ही अच्छा लगा बाकी परफॉर्मेंस से। तो ये आप मोन भी देख सकते हैं इस फ़ोन में। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये जो इमेज आप देख रही है ये मोन का ही इमेज है, इसी फ़ोन से क्लिक किया। तो वीडियो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक शेयर कर देना। और अगली बार ये जो फ़ोन का में जो खराबी है वो भी जानकारी देंगे, तो इसलिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रखना। और जल्दी आने वाला है इस फ़ोन में मेजर इशू अगर होती है तो जल्दी अपडेट में आपको देंगे। 1-2 मेरे को दिखाई दिया तो मैंने आपको लगभग कह दिया हूँ। और भी
शायद एक दो है इस फ़ोन में प्रॉब्लम, वो भी बोल देता हूँ, कंपनी शायद ठीक करते जाए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, इसके लिए इतना ही, खुश रखिए।